गॉड। पापा ये छोटू आज भी अंदर से गाड़ी साफ करके नहीं गया। तुम मेरी कार से वॉशर का वैक्यूम क्लीनर ले लो। अब मैं कहाँ सड़क पे पावर सॉकेट ढूंढती फिरूंगी। अरे वॉशर का i7 Pro वायरलेस है। I hope it works as well as it looks. Wow, this is fun. काफी पावरफुल सक्शन है एंड कोई वायर का झंझट भी नहीं है। मैंने नहीं सोचा था कार साफ करना इतना आसान हो जाएगा। हेलो भैया, आप कल से मत आना। Get your wireless i7 car vacuum cleaner from Washer today.